हेलो गाइस, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज मैं आपको दिखा रही हूँ मेरे छत पे जो तोरी लगी हुई है। अभी आप देख सकते हो कितनी छोटी है ये। अभी इसके अंदर जो फूल है अभी ये भी नहीं टूटा है। अभी ये और मोटी होने वाली है। 3-4 दिन में ये तोरी पूरी होके तैयार हो जाएगी। ये इसका मैं आपको बता देती हूँ इसके साइज़ क्या है। अभी 1 और ये 2, अभी ये थोड़ा सा मोटा और होगा और जब इसमें से फूल झड़ जाएगा तो समझिए तोरी तोड़ने लायक तैयार है। और ये इसकी बेलें हैं जो मैंने अपने आंगन में लगाई है। ये यहाँ पे अपने आंगन में मैंने लगाया था और ये आप इसके पत्ते देख सकते कितने घने यहाँ से। ये पूरा छत तक गया हुआ है, यहाँ से लेके छत तक। और ये बारिश के मौसम में फलने वाला तोरी है। कम से कम ये मार्च तक ये इसमें बहुत तोरियाँ लगने वाली। जब सीज़न ख़त्म हो जाएगा तब भी ये देख सकते हैं छोटे छोटे तोरियाँ हैं। इसके पत्ते आप देखिए कितने बड़े बड़े पत्ते होते हैं। इसके जो ये है ना बारिश के टाइम वाला सीज़न का है ये तोरी, इस वजह से इसके पत्ते बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं। और इसमें आप फूल देख सकते हैं कितने सारे फूल आए हुए हैं। और ये बारिश कल रात को हमारे यहाँ पे बारिश हुआ था, इसका पानी लगा हुआ है छत पे। ये देख सकते हैं एक और तोरी है, ये छोटी सी है अभी, इसको बहुत टाइम होगा अभी। और ये सारे फूल है, ये सारे तोरी में लगे हुए हैं। ये जितने फूल खिले हुए हैं समझिए, जितने फूल आएंगे इसमें पौधे में समझिए उतना ही तोरी आएगा, क्योंकि इन्हीं फूलों से ही तोरी बनता है। कुछ फूल इसमें से जो होते हैं वो फूल खिल के मुरझा कर, कुछ फूल इसमें से मुरझा के टूट जाएंगे और जो बचे हुए हैं इसी में से तोरी होगा। ये मैं आपको सारे अपडेट देती जाऊंगी, जितने भी मेरे तोरे लगेंगे चाहे कुछ भी, ये सब मैं आपको बताऊंगी। कि मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। और मैं अपने गांव की बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको दिखाने वाली हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।